घुटनों से आ रही है कट कट की आवाज, इसके साथ आपके पेट में बन रही है गैस, तो ये फॉर्मूला आपके लिए बहुत फायदेमंद है। तो चलिए फटाफट से 1 मिनट में जान लेते हैं। आपने एक बर्तन लेना है, उसमें करीबन 1 चम्मच के करीब घी डाल दीजिए। उसमें 100 ग्राम के करीब गुड़ डाल दीजिए। जरा सा पानी डालकर इस गुड़ को अच्छे से पिघलने के लिए गैस पर रख दीजिए। अब आप एक अलग बर्तन लीजिए, उसमें 50 ग्राम मेथी दाना, 50 ग्राम अजवाइन, 50 ग्राम सौंठ पाउडर और 2 ग्राम हींग डालकर इन सभी चीजों को अच्छे से मिक्स करके पाउडर फॉर्म में तैयार कर लीजिए। फिर इस पाउडर बने हुए को, जो हमारा पिघला हुआ गुड़ है, उसके अंदर डालकर 1 से 2 मिनट के लिए अच्छे से पका लीजिए। अब इस मिश्रण की मटर के दाने के बराबर की छोटी छोटी सी गोलियां बना लीजिए। एक चीज बिल्कुल साफ है कि अगर आपने ये मटर के बराबर की गोलियां जो हैं दिन में 3 बार आपने सुबह, दोपहर और शाम लेना शुरू कर दिया, तो ये पेट की गैस, पेट में होने वाला भारीपन, जोड़ों में होने वाले दर्द में बड़ी ही जल्दी फर्क दिखा देगा।